everyone. Good morning, ma'am. How are you? I'm fine, ma'am. आज हम कौन सी एक्टिविटी करेंगे? एनिमल्स के बारे में. ओके? कि एनिमल्स कौन कौन से होते हैं और कौन जंगल में रहता है, कौन पेट एनिमल होता है जो मतलब अपन पालतू घर पे पालते हैं, कौन सा जंगल में रहता है, कौन सा खेत पे रहता है, कौन सा कहाँ पे रहता है. ओके? इसके बारे में अपन क्या करेंगे आज? एक्टिविटी करेंगे. तो सबसे पहले मुझे यूँ बताओ, ये क्या है? क्या ये? सब देखो, क्या बोलते हैं इसको? ये क्या खाता है? चने खाता है ना, तभी तो बहुत ज्यादा स्ट्रॉन्ग रहता है. और ये क्या खाता है? चने. और सबसे तेज भी कौन दौड़ता है? हॉर्स. दौड़ता है नहीं दौड़ता? बहुत तेज दौड़ता है ना ये हॉर्स. ये क्या है? एलिफेंट है. काऊ. क्या है? काऊ कहाँ पे रहती है? जंगल में रहती है काऊ. काऊ को तो घर पे, ये पेट एनिमल है ना, पालतू जानवर है ना, ये है या नहीं है? घर पे पालते या नहीं पालते काऊ को? पालते हैं ना. इसे देखो, इससे हमें क्या मिलता है? दूध मिलता है. फिर दूध से क्या बनाते हैं? मक्खन बनाते हैं. घी भी किससे बनता है? दूध से ही तो बनता है ना. उसके अलावा बटर, ये सब हमें, पनीर, मतलब इससे अपन को क्या मिलता है? घी मिलता है, दूध मिलता है, पनीर मिलता है. एक मिनट रुकना. तो कहाँ पे रहती है काऊ? कहाँ पे रहती है? घर पे पालते हैं इसको. नेक्स्ट कौन सा है? डॉग. ये कहाँ पे रहता है? ये ना पेट एनिमल भी है और बाहर जंगल में बाहर भी रहता है, मतलब आउट ऑफ होम. ये क्या करता है? घर पे रखवाली करता है नहीं करता? करता है ना. तुम्हारे भी यही क्या डॉग? ये क्या करता है? घर की रखवाली. ये क्या? अच्छा है. ये क्या करता है? चोर आते हैं तो चोर से घर की क्या करता है? रक्षा करता है. करता है नहीं करता? प्रोटेक्शन करता है ना. काट भी लेता है. ये क्या करते हैं? इसको पेट एक मिनट, ये क्या है? और को काटता है, घर वालों को थोड़ी ना काटता है. तो घर वालों के लिए तो क्या होता है? ये वफादार होता है. सबसे वफादार एनिमल ही कौन सा है? डॉग. देखो, ये कैसा एनिमल है? बहुत बड़ा. छोटा होता है क्या? बहुत बड़ा होता है ना. बहुत बड़ा. इसकी क्या होती है? एक लंबी सी, कैसे हिलाता है ये सूंड को? ऐसे हिला हिला के चलता है ना. और उसके क्या होते हैं? दो बहुत बड़े दांत. देखो तुम्हें दिख रहे हैं या नहीं दिख रहे हैं ना? कितने बड़े बड़े दांत इनके. देखो, है ना. मैं दिखा दूंगी अपनी सीट पे, कोई अपनी सीट पे नहीं लेगा. है या नहीं है? बड़े बड़े दांत है ना. और इसके कान भी कितने होते हैं? बहुत बड़े बड़े कान होते हैं इसके. होते या नहीं होते? और ये कहाँ रहता है? जंगल में. कहाँ रहता है? जंगल में. उसके बाद ये क्या है? शेर. ये भी कहाँ रहता है? और ये कैसे? एक मिनट. लोयन. क्या बोलते हैं इसको? ये कहाँ पे रहता है? जंगल में. और कैसे दहाड़ता है ये? कैसे दहाड़ता है? और छोटे जानवरों का तो ये क्या कर लेता है? शिकार कर लेता है. ये क्या है? डॉग नहीं है बेटा, लोमड़ी. इसको यूँ हिंदी में बोलते हैं लोमड़ी और इंग्लिश में इसको बोलते हैं फॉक्स. क्या बोलते हैं? फॉक्स. ये भी कहाँ रहती है? कहाँ रहती है? जंगल में रहती है. तुमने सुनी होगी लोमड़ी वाली कहानी, वो अंगूर खट्टे वाली. तो वही है ये लोमड़ी. इसको क्या बोलते हैं? फॉक्स. इसके ये क्यों रहता है मुँह? आप कर दो. लोमड़ी के कैसे रहता है मुँह? यूँ ऐसे मिला के. कैसे चलती है मुँह? नेक्स्ट कौन है? ये क्या है? बफेलो. क्या है? बफेलो. ये भी कहाँ रहती है? घर पे पालते या नहीं पालते इसको? इससे भी हमें क्या मिलता है? दूध, दही. दूध से फिर बनाते हैं अपन दही बनाते हैं, मक्खन बनाते हैं, मावा बनाते हैं, पनीर बनाते हैं, घी बनाते हैं. बनाते या नहीं बनाते? और बफेलो का कलर कौन सा होता है? ब्लैक. कौन सा कलर होता है? काऊ का कलर तो डिफरेंट होता है, लेकिन बफेलो ब्लैक होती है. कौन सी होती है? क्या तुमने बफेलो पीली देखी है क्या? येलो कलर की बफेलो देखी है क्या?
किसने देखी येलो कलर की बफेलो? ये क्या है? जेब्रा। इसके क्या होता है? लाइनिंग होती है या नहीं होती इस पे? सर इसकी बॉडी पे लाइनिंग होती है ना, ब्लैक कलर की। और ये कहाँ रहता है? जंगल में। कहाँ रहता है? अब आप मुझे ये बताओ, ये कौन सा एनिमल है? इंग्लिश में बोलना है। क्या बोलते हैं इसको? हॉर्स। और ये वाला कौन सा है? बफेलो। नित्याल सीधे बैठो। कौन सा एनिमल है? जेब्रा। और ये वाला? एलिफेंट। ये कौन सा एनिमल है? देखो, लायन। और ये? डॉग। ये कौन है? लायन थोड़ी है, फॉक्स। देखो सब। और ये? आ गया सबको समझ में?